ये देखो, हेलो हेलो, ये देखो आज ट्रैक्टर जा रहा है यार। किसान में मैंने इसके पीछे देखो कितने लोग बैठे हैं। ये देखो बतख बैठा है, पानी वाला बतख हिंद बैठा ट्रैक्टर में। देखो कितना अच्छा है ट्रैक्टर, बहुत स्पीड में चलता जा रहा है ट्रैक्टर किसान के पास। अरे अरे ये तो खरगोश भी है। हाँ हाँ, खरगोश भी है यार। खरगोश लोग कैसे रहते हैं? जो किसान जा रहा है वो खेत में कुछ काम है, इसलिए जो जा रहा है किसान वाला ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर है चिड़िया का, चिड़िया ट्रैक्टर चलाती है। बिल्कुल प्यारी चिड़िया है, चुनमुन चिड़िया। ये देखो ट्रैक्टर किसान के पास पहुंची गया है। अरे तो इसके पीछे से मगरमच्छ भी आ रहा है। इसके पीछे से तो मगरमच्छ भी आ रहा है, भागना पड़ेगा। और खरगोश तो गिर गया, खरगोश तो गिर गया। खरगोश को तो मगरमच्छ मार डाला, खरगोश तो मर गया। और पीछे से एक कुत्ता भी आ रहा है। ये देखो पीछे से गाड़ी कुत्ते का चलती है, कुत्ता तो गिर गया। कुत्ता ने तो मगरमच्छ को उठा कर फेंका था, और गाड़ी तो इसको बिठा कर ले गई, खरगोश को बिठा कर ले गई। इधर पिकाचू आ गया। पिकाचू तो गाड़ी को उठाकर पलट दिया, गाड़ी तो मर गई, पर खरगोश तो बचकर डर के भाग गया, पिकाचू के पीछे छुप गया। और पिकाचू फिर इस गाड़ी को उठाकर फेंक दिया। ये किसका पहिया है? इस पहिया को तो मैं खेलूंगा। कुई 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 कुई। मैं बहुत अच्छा लग रहा हूँ। डुम डुम लका लका, डुम डुम लका लका, डुम डुम लका लका, डुम डुम लका लका, डुम डुम लका का। ये क्या है? ये क्या पड़ा? फूल मैं उठा लेता हूँ और लगा लेता हूँ अपने बाल में। डुम डुम लका लका, डुम डुम लका लका, डुम डुम लका का। मैं बहुत अच्छा लगा। मैं शादी में जाऊंगा यही वाले कपड़े पहनकर, मुझे फूल लगाकर। डुम डुम लका लका, डुम डुम लका लका। ये देख गधो, मैं हनुमान जी हूँ। डुम डुम लका लका, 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 डुम डुम लका लका। मैं बहुत नाचता हूँ। डुम डुम लका लका, डुम। मैं उड़ जाता हूँ हनुमान के गले। जय हनुमान। बाय, गुड।